अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। और आपका फिर से खैर मकदम है अलहम्द दवाखाने में। माशाल्लाह से उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग खैर तो आफियत से होंगे और आप माशाल्लाह से बेसब्री से PM 5 बजे का हर रोज इंतजार करते हैं कि हकीम साहब का आज कोई बेहतरीन नुस्खा आएगा जो कि हमारी जिंदगी को बदल कर रख देगा। रुकावट टाइमिंग को लेकर परेशान है, बहुत सारे देखते हैं इंतजार कर रहे हैं, या आदमी खास की नसें कमजोर हो गई, छोटेपन पतलापन बच्चे जैसा हो गया। बेसब्री से आप इंतजार करते हैं, कॉल्स भी आते हैं, मैसेज भी आते हैं कि हकीम साहब वीडियो जल्दी से अपलोड कीजिए इस मर्ज के मुताल्लिक। तो अगर आप परेशानियों में मुलव्विस हैं, फंसे हुए हैं और बहुत इलाज कर लिया, किसी ने आपको 8,000 की एक महीने की, किसी ने 10,000 की एक महीने की दवाई, कोई आपको 15,000 की 20,000 की दे रहा है, इतनी महंगी दवाइयां खा रहे हैं फिर भी कोई बेनिफिट, कोई रिजल्ट दवाई का नहीं आ रहा है। तो आज आप अलहम्द दवाखाने से जुड़े हुए हैं, नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और जो पुराने हैं उनका तहे दिल से शुक्रगुजार हैं जो आप बेसब्री से इंतजार करते हैं। और यहाँ पे नेचुरल देसी जड़ी बूटियों से ही हमारे पास में सारी की सारी दवाइयां उपलब्ध हैं। आप अपना इलाज यहां से कर सकते हैं, घर बैठे बैठे भी ऑनलाइन ऑर्डर आप कर सकते हैं, ऑनलाइन आपकी दवाई भेज दी जाएगी। और जो बहुत सारे लोग ख्वाहिशमंद हैं आने का, यहां दिखाकर भी आप अपना इलाज कर सकते हो। यहाँ पे आपको A to Z अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे तरीके से देखा जाएगा, कहां आपकी प्रॉब्लम्स हैं, कहां परेशानी, सुना जाएगा, आपकी बातों को पहले सुना जाएगा अच्छे से, उसके बाद में आपकी दवाई तजवीज करके बेहतर से बेहतर आपका इलाज इंशाल्लाह करके दिया जाएगा। और जो लोग ख्वाहिशमंद हैं कि हम रहकर मालिश भी करना चाहते हैं, सिकाई भी करना चाहते हैं, पट्टी भी करना चाहते हैं, A to Z बिल्कुल जो हमने पिछली जिंदगी थी उसे छोड़कर अब नई जिंदगी हमें बना दीजिए, तो आपका वो भी इंशाल्लाह यहां रहकर एडमिट होकर इलाज बेहतर से बेहतर करके दिया जाएगा। तो आज लेकर हाजिर हुए उन हजरात के लिए कि जिनकी रुकावट टाइमिंग कम है। समझ गया क्या है? कम है रुकावट टाइमिंग की, परेशान है, बहुत सारी जगहों से दवाई, महंगी से महंगी दवाइयां खा ली, कोई बेनिफिट कोई रिजल्ट नहीं मिला है। तो आज आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुए माजून जो कि जबरदस्त रिजल्ट एकदम आधा घंटा यानी 30 मिनट से प्लस आपकी रुकावट टाइमिंग पहले राउंड में कर देगा। अब वो हजरात जल्दी से आगा तैयार हो जाएं कि जिनकी रुकावट टाइमिंग 10 मिनट के नीचे नीचे है, पहले राउंड में वो 2, 3, 4, 5 मिनट के अंदर अंदर फारिग हो जाते हैं और दोबारा इरेक्शन तनाव आने में, तैयार होने में 1 घंटा 2 घंटे लग जाते हैं, जब तक वाइफ का मूड चेंज हो जाता, बदल जाता, गुस्से में शरापोर हो जाती है। समझ गए? तो अगर आप अपनी वाइफ को खुश रखना चाहते हैं, उसे तसल्ली देना चाहते हैं, तो हमारे पास में तसल्ली बख्श इलाज किया जाता है। A to Z बेहतर से बेहतर यहाँ पे दवाइयां उपलब्ध अल्हम्दुलिल्लाह हैं, आपको मिलेंगी, कोई साइड इफेक्ट नहीं, कोई नुकसान नहीं होगा। तो माजून लेकर हाजिर हुए बहुत जबरदस्त, आपने बना लिया तो भाई साहब जिंदगी बदल कर रख देगा। पहले महीने में ही आपको 30 मिनट रुकावट टाइमिंग मिलेगी, ये बात याद रखना। खाते ही इंशाल्लाह पहले महीने में ही आपको फायदा होगा। मैं नहीं कहूंगा पहले दिन से, दूसरे दिन से, तीसरे, चौथे, 5वें दिन से ही, 15 दिन के अंदर, 15 दिन के बाद में आपका रिजल्ट इंशाल्लाह आपके सामने उभर कर आ जाएगा। समझ गए? तो माजून आप सुन लीजिए किस तरीके से आपको दवाइयां बनानी, कौन कौन सी दवाइयां लेनी। सबसे पहले आप वो सुने, सबसे पहले आपको लेना है सिंगाड़े की मींग, आपको लेना है 20 ग्राम, सफेद मूसली आपको लेना है 30 ग्राम, सिया मूसली आपको लेना है 40 ग्राम, अश्वगंधा नागुरी आपको लेना है 30 ग्राम, गोंद ढाक आपको लेना है 20 ग्राम, सब्ज इलायची आपको लेना है 20 ग्राम, इलायची बड़ी आपको लेना है 30 ग्राम, आपको जावित्री लेना है आपको 20 ग्राम, आपको अकरकरा आपको लेना है 30 ग्राम, ठीक है। आपको केसर लेना है आधा ग्राम, कितना? आधा ग्राम। शिलाजीत आपको लेना है 1 ग्राम, आपको बड़का दूध आपको लेना है 20 ग्राम, ठीक है। आपको लेना है माजो फल 20 ग्राम, आपको मस्तगी रूमी आपको लेना है 20 ग्राम, आपको लेना है तज लकड़ी आपको 20 ग्राम लेना है, आपको दालचीनी लेना है 20 ग्राम। समझ गए? ये सारी की सारी जड़ी बूटियां हैं, कुछ ऐसी चीजें हैं जो आपके किचन में मिल जाएंगी, आपके घर में ही बैठे बैठे मिल जाएंगी। बहुत सारी ऐसी चीजें जो आपको पंसारी के पास में जाना पड़ेगा और आप वहां से ले आइए। लाने के बाद में उसे काट साफ कर लो, या वैसे अच्छी खासी मिल जाएंगी आपको। नेचुरल देसी जड़ी बूटी ओरिजिनल वाली ही लेके आना, क्योंकि सालम मिस्री, सालम पंजा, ये आपकी सफेद मूसली है ना, ये थोड़ी मिलावट वाली भी होती है। तो आप ये जड़ी बूटियां लाने के बाद में आपको सबसे पहले करना यह है, इसका बारीक करके सफूफ बना लो, मिक्सर में पीस लो।
पीसने के बाद में आपको लेना है चूल्हा। चूल्हा तो होता ही है घर में, लेना क्या है। तो चूल्हा आपने ले लिया। आपको अब 1 लीटर पानी लेना है, ठीक है। पानी में आपको 500 ग्राम शक्कर डालनी है। शक्कर नहीं मिले तो आप देसी कच्ची खांड ले लीजिए, वो बेस्ट रहेगी आपकी, समझ गए, बेस्ट रहेगी कच्ची खांड। आप आधा किलो यानी 500 ग्राम देसी खांड ले लो, समझ गए, या गुड़ ले लो, समझ गए, गुड़ ले सकते हैं आप। वो आपने उसमें डाल दिया, ठीक है। आपने अब 225 ग्राम आपको देसी ओरिजिनल वाला बढ़िया वाला अच्छा वाला दूध होना चाहिए। कितने का, वो हम कह रहे दूध, सॉरी, देसी घी 225 ग्राम देसी घी अच्छा वाला होना चाहिए। आप ये इसमें डाल दो, ठीक है। 2, 3, 5 मिनट इसे पकाओ। पानी जब आपका ये झाग देने लगे, अच्छे से खौलने लगे, तो आपको ये सारा सफूफ इसमें डाल देना है, समझ गए। इसमें आप मिक्स कर लो और इसे पकाओ आप 5 मिनट। इसे आंच दो बढ़िया करके, 5 मिनट ये खूब खौलेगा बढ़िया करके, ये मिक्स होगा, पकेगा अच्छे तरीके से। पकने के बाद में अब आपको करना यह है, आपको लेना है 150 ग्राम अच्छा वाला बढ़िया वाला शहद। क्या लेना है, शहद। जब आपका ये पक जाएगा, समझ गए, शहद आप इसमें डाल दो। 2 मिनट आप इसे फिर पकाओ, शहद डाल के पका लो। अब इसे उतार लो आप, समझ गए, चूल्हा बंद, चूल्हा बंद। अब आपको मिलाना है देसी घी बढ़िया वाला। फिर दोबारा लेना है आपको 200 ग्राम। पहले कितना था, 150 ग्राम, वो 225 ग्राम, 200 ग्राम अब फिर ले लीजिए आप देसी घी बढ़िया वाला लेना। माजून मिक्स कर लो बढ़िया करके। ये माजून ऐसा हो गया भाई साहब, रुकावट टाइमिंग आपकी पहले राउंड में ही आधा घंटा देगा, 30 मिनट। 1 चम्मच सुबह में खाओ, 1 चम्मच रात को खाओ। 15 दिन के बाद में आप देखिए रिजल्ट कैसा आपके हाथों में होगा। दोबारा भी मन आपका करेगा, इच्छा भी होगी, तनाव इरेक्शन भी आएगा। दूसरे महीने में लो, तीसरे महीने में लो, खाते रहो, बहुत बढ़िया जिंदगी बन जाएगी आपकी। आपकी वाइफ, आपकी बीवी आपसे खुश रहेगी। बहुत सारे लोग ख्वाहिशमंद हैं इलाज के, हमारे पास भी आप ऑर्डर कर सकते हैं, आकर भी, रहकर भी आप इलाज कर सकते हैं, आकर दिखाकर भी आप अपनी दवाई ले जा सकते हैं। हमारी वीडियो रोजाना 5 बजे PM यानी शाम को 5 बजे आपके पास में खिदमत में पहुंच जाए। बेसब्री से आप इंतजार करते हैं, तो जल्दी से इस चैनल को अभी सब्सक्राइब एंड लाइक और शेयर करिएगा। और खाने का तरीका वही, 1 चम्मच सुबह को निहार मुंह दूध के साथ में लेना है और 1 चम्मच रात को सोने से पहले पहले आपको लेना है। सुबह शाम आप ये ले लीजिए। उसके बाद में जिंदगी देखिए। जो ख्वाहिशमंद है मंगाने के दवाई, वो पूरा कोर्स भी मंगा सकते हैं। आपने खाई होगी 6,000 की, 8,000 की, 10,000, 12,000 की, हमारे पास में बहुत सस्ती आपके पास में दवाई मिल जाएगी सारी। आप कहीं से भी आप मालूमात कर सकते हैं, उसके बाद में ही आप अपना इलाज कीजिए, आपको बेहतर लगे। लेकिन हाँ, यहाँ से आपको शिफा ही मिलेगी इंशाल्लाह, अगर अल्लाह ने चाहा तो। परवरदिगार का लाख लाख शुक्र है, एकदम बढ़िया चीज देते हैं, उसका लाख लाख शुक्र है, शिफा है, समझ गए। तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड लाइक और शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में। इतना ही काफी है। बंदूक इजाजत दीजिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।